अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम उमर शहजाद है, आप देख रहे हैं उमर जट व्लॉग। आज हम आपको ये सुजुकी बाइक का रिव्यू कराएंगे जो कि एंटीक गाड़ी है, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन के अंदर है और 77 मॉडल है और हर चीज़ जो है इसकी वर्किंग कंडीशन के अंदर है। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो आज की वीडियो जो है वो शुरू करते हैं। अब आपको जो है इसका रिम दिखाते हैं जिसके ऊपर जो है मेड इन जापान लिखा हुआ है और ये देख सकते हैं आप रिम की कंडीशन, और ये देख सकते हैं आप मेड इन जापान लिखा हुआ है और बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन के अंदर है और ओरिजिनल शाइन के अंदर है और बहुत ही माशाल्लाह नीट कंडीशन के अंदर है। और ये देख सकते हैं आप ओवरऑल कंडीशन रिम की बहुत ही माशाल्लाह आउट क्लास कंडीशन है। और इसी तरह ही आपको जो है बैक रिम दिखाते हैं और ये देख सकते हैं आप बैक रिम की कंडीशन, बैक रिम भी बहुत ही प्यारी कंडीशन के अंदर है और ये देख सकते हैं आप ओवरऑल कंडीशन। अब आपको जो है गेयर दिखाते हैं। इसका जो फर्स्ट गेयर है वो आगे को लगता है और जो बाकी सेकंड और थर्ड है वो पीछे बैकवर्ड की तरफ लगते हैं। और ये देख सकते हैं आप बहुत ही माशाल्लाह आउटस्टैंडिंग कंडीशन के अंदर है। इसका जो है फर्स्ट गेयर वो आगे की तरफ लगता है और बाकी जो गेयर है वो पीछे बैकवर्ड की तरफ लगते हैं। आपको जो है ये गाड़ी स्टार्ट करके भी दिखाएंगे और ये देख सकते हैं आप कंडीशन सुजुकी 77 मॉडल और बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन के अंदर है। हर चीज़ जो है ओरिजिनल कंडीशन के अंदर है और मीटर भी इसका चलता है, वो भी दिखाएंगे आपको। अब जो है आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं और ये देख सकते हैं और ये देख सकते हैं आप इधर से जो है ये देख सकते हैं आप बहुत ही माशाल्लाह प्यारी गाड़ी स्टार्ट हुई है और फर्स्ट किक के अंदर जो है गाड़ी स्टार्ट हुई है, देख सकते हैं आप। गाड़ी को नंबर भी बहुत प्यारा लगा हुआ है, देख सकते हैं आप। और उसके अलावा ये फ्रंट हेडलाइट की कंडीशन देख सकते हैं आप। उसके अलावा इंडिकेटर वगैरह हर चीज़ जो है ओरिजिनल कंडीशन के अंदर है और ये मीटर भी देख सकते हैं आप, आपको चला के भी दिखाएंगे। और उसके अलावा ये देख सकते हैं आप साइड प्रोफाइल गाड़ी की बहुत ही माशाल्लाह प्यारी गाड़ी है और ये पीछे बैक लाइट और उसके अलावा पीछे वाला मडगार्ड और ओरिजिनल शाइन के अंदर है, देख सकते हैं आप। 77 मॉडल होने के बावजूद भी बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन है गाड़ी की और नई गाड़ियों को जो है ये गाड़ी पीछे छोड़ती है, देख सकते हैं आप। और उसके अलावा ये सलेंसर भी देख सकते हैं आप, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन के अंदर है। और उसके अलावा इसका इंजन भी देख सकते हैं आप जिसके ऊपर मेड इन जापान भी लिखा हुआ है और बहुत ही माशाल्लाह पावरफुल इंजन है, देख सकते हैं आप इंजन की कंडीशन। और उसके अलावा ये ऊपर देख सकते हैं आप साइड प्रोफाइल और हार्डन बहुत प्यारी कंडीशन के अंदर लगा हुआ है और ये साइड लॉक भी देख सकते हैं आप। और ये देख सकते हैं आप गाड़ी का मीटर भी जो है वर्किंग कंडीशन के अंदर है और बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन के अंदर है। 77 मॉडल होने के बावजूद भी देख सकते हैं आप हर चीज़ जो है गाड़ी की वर्किंग कंडीशन के अंदर है और बहुत ही माशाल्लाह प्यारी एंटीक गाड़ी है, देख सकते हैं आप। और आपको जो है इसके किलोमीटर भी दिखाएंगे। और ये 2 स्ट्रोक गाड़ी है और ये देख सकते हैं आप बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन के अंदर है और बहुत ही माशाल्लाह नीट कंडीशन है गाड़ी की, देख सकते हैं आप। और हर चीज़ जो है वर्किंग कंडीशन के अंदर है गाड़ी की। इसमें आपको जो है पेट्रोल के साथ मोबिलाइल डलवाना पड़ता है क्योंकि ये 2 स्ट्रोक गाड़ी है। और उसके अलावा ये टैंकी की कंडीशन देख सकते हैं आप सुजुकी जिसके ऊपर लिखा हुआ है। और उसके अलावा ये देख सकते हैं आप साइड प्रोफाइल बहुत ही माशाल्लाह नीट कंडीशन के अंदर है। 77 मॉडल और नंबर भी बहुत प्यारा लगा हुआ है गाड़ी को, देख सकते हैं आप। और उसके अलावा ओवरऑल देख सकते हैं आप गाड़ी की कंडीशन। इसके अलावा आपको पिक्स भी साथ अटैच करके दिखाएंगे किलोमीटर की। और उसके अलावा ये देख सकते हैं आप दूसरी साइड से गाड़ी की कंडीशन और ये टैंकी की कंडीशन देख सकते हैं आप जिसके ऊपर सुजुकी लिखा हुआ है। और उसके अलावा ये देख सकते हैं आप बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन है। सुजुकी 77 मॉडल एंटीक गाड़ी है और ये देख सकते हैं आप पीछे से बैक की कंडीशन और बहुत ही आउट क्लास कंडीशन के अंदर है और हर चीज़ जो है इसकी वर्किंग कंडीशन के अंदर है, लाइट्स वगैरह इंडिकेटर वगैरह। और उसके अलावा ये सलेंसर की शाइन देखें आप कितनी प्यारी माशाल्लाह शाइन है। और उसके अलावा ये देख सकते हैं आप बहुत ही माशाल्लाह प्यारी कंडीशन है गाड़ी की। और उसके अलावा आपको दूसरी साइड से भी गाड़ी की कंडीशन दिखाते हैं और ये देख सकते हैं आप दूसरी साइड से बाइक की कंडीशन बहुत ही प्यारी कंडीशन है माशाल्लाह नीट कंडीशन के अंदर है गाड़ी। ये थी जी
आज की वीडियो। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद अच्छी वीडियोज़ जो हमें चैनल पर अपलोड हों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक अपने मेज़बान उमर शहजाद को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।